कुछ इस तरह की आवाज़ इसमें आ रही है। और पंखड़ी पे ज़्यादा आवाज़ करता है। तो हम इसको खोलेंगे, फिर आपको चेक करके बताएंगे कहाँ पर क्या दिक्कत है। तो दोस्तों, आपने देखा ये सीलिंग फ़ैन किस तरह की आवाज़ कर रहा था और पंखड़ी पे कुछ ज़्यादा आवाज़ करता है। तो मैं इसको आपको खोल के सही करके बताऊंगा और कमी बताऊंगा कहाँ पर क्या कमी है। कई बार ऐसा होता है बेरिंग सही है, हमारा नया है बेरिंग, नए बेरिंग बदले, उसके बावजूद आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पर आप देखें, इसमें बेरिंग की प्रॉब्लम नहीं है, माइनर सी प्रॉब्लम है, मैं आगे आपको दिखाऊंगा। तो हम इस सीलिंग फ़ैन को खोल लेते हैं। खोलने का मतलब वही प्रोसेस करेंगे। 3 पेच होते हैं, आसानी से खुल जाता है। अब यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर क्या है कि पंखा हमारा मतलब इसके बेरिंग वगैरह बिल्कुल सही है, आवाज़ बेरिंग से नहीं है इसमें। तो यहाँ पर इसकी जो सीट है हल्की सी, ये सीट कटी हुई है। आपको मैं थोड़ा सा आगे करके दिखाता हूँ। सीट कटी हुई है, जहाँ पर बेरिंग फिक्स है वहाँ पर से एक सीट कटी हुई है। आपको यहाँ निशान दिख रहा हो तो ये सीट कटी हुई है। तो इसके लिए हम एक ट्रिक अपनाएंगे। अब चाहे तो आप इसकी सीट बनवा सकते हैं, लेकिन अगर सीट नहीं बनवाना चाहते तो ये ट्रिक अपना सकते हैं। ट्रिक प्रॉपर काम करेगी, मैं आपको चला के भी दिखा दूंगा। तो यहाँ पर जो सीट कटी हुई है, तो इसमें क्या है, लंबी सीट है, लंबी शाफ्ट है। तो हम क्या करेंगे, इसके बेरिंग को थोड़ा सा, मतलब जहाँ ये फिक्स है अभी, इससे थोड़ा सा आगे इसको ठोक देंगे, ताकि ये आगे जहाँ पर सीट सही है वहाँ पर पहुँच जाए और इसका मतलब जो बैलेंस है वो सही हो जाए। तो यहाँ पर आप देखें, मैं थोड़ा सा आगे कर देता हूँ बेरिंग को। ये देखो, पूरा बेरिंग आपको आगे नहीं निकालना है, थोड़ा सा आगे निकालना है और उसके बावजूद इसको फिट कर देना है। ये देखें, यहाँ पर रिंग लगा देंगे और बेरिंग को मैंने थोड़ा सा आगे कर दिया था। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो थोड़ा सा बेरिंग आगे आ गया है। अब इसको हम ठोक देंगे। तो इससे क्या है कि जो बेरिंग जहाँ पर शाफ्ट में पहले फिक्स जगह था, तो ये थोड़ा सा आगे आ जाएगा और जहाँ से सीट सही है वहाँ पर ये उसको कवर कर लेगा। तो यहाँ पर आप देखें, ये हमने लगा दिया। इसके बाद इसके पेच लगाएंगे और पेच लगाने के बाद इसको कस के फ्री घूमना चाहिए फैन हमारा। तो इसके बाद हम आपको इसको चला कर दिखाएंगे। ये देखें आप, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। कई बार ऐसी कंडीशन हमारे साथ हो जाती है और हमें मतलब काफ़ी बचना पड़ जाता है। अब इसमें हम इसकी सीट इसलिए नहीं बनवा रहे, हो सकता है कि इसकी वाइंडिंग जो है ख़राब हो जाए, तो इसलिए हम रिस्क नहीं ले रहे, अभी चल जाएगा। अगर वाइंडिंग में प्रॉब्लम होती तो इसकी सीट हम ज़रूर बनवाते। तो यहाँ पर आप देखें, ये तीनों पेच हम कस देंगे, उसके बाद इसके कनेक्शन करके आपको चला कर दिखाएंगे। बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। कभी भी सीट कट जाती है और आपको मतलब बहुत ज़्यादा सीट कटी हुई है तो उसमें कोई ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन हल्की फुल्की में आप मतलब कुछ हद तक उसको चला सकते हैं एडजस्ट करके। तो यहाँ पर भी हमने इसको एडजस्ट किया है, थोड़ा आगे पीछे किया है बेरिंग को, तो इस तरीके से भी हम कर सकते हैं। ये देखें, अब हमने फ़ैन फिट कर दिया है और बिल्कुल फ्री घूम रहा है, आवाज़ भी नहीं है। इसके कनेक्शन करेंगे और चला कर आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देखें, बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही आसानी से फिट हो गया है। अब देखें आप, अब इसके हम कनेक्शन कर देंगे और उसके बाद आपको चला कर दिखाएंगे। तो पहले से इसकी आवाज़ बिल्कुल बंद हो चुकी है। तो इस तरीके से भी आप इसकी आवाज़ सही कर सकते हैं। अभी मैं आपको इसको एक बार चला के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखें, हमने कंडेंसर इसका क्लैंप है जो लगा दी है और इसका कनेक्शन करके आपको चला कर दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देखें, हम इसके क्या है कि कनेक्शन कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल से कनेक्शन है, 4 वायर का वाइंडिंग हुआ पड़ा है पंखा ये। और यहाँ पर देखें, एक रनिंग स्टार्टिंग हम यहाँ लेंगे और फिर एक रनिंग स्टार्टिंग यहाँ से लेंगे। ये रनिंग है और ब्लैक स्टार्टिंग है। अब इसमें जो करंट जाएगा, लाल लाल जो तार हैं रनिंग की, उनमें आपको करंट देना है। तो यहाँ पर आप देखें, अगर उल्टा चलता है तो एक तार चेंज कर दिए रनिंग का या स्टार्टिंग का, इधर से उधर कर दीजिए, सीधा हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखें, सीरीज का वायर लगाते हैं। सबसे पहले कभी भी आप पंखा चेक करें तो अर्थिंग आप ज़रूर चेक करें। तो अर्थिंग वगैरह नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखें, हम इसको चला के देख रहे हैं। यहाँ पर ये देखो, ये चल रहा है पंखा हमारा, लेकिन हम इसको थोड़ा सा दूर कर लेंगे क्योंकि इसके वायर अभी टच हो रहा है। ये वायर यहाँ पे टच हो रहा है, तो हम इसको थोड़ा सा आगे कर लेंगे फ़ैन को, ताकि ये इसमें टच ना हो। ये देखें, और आप यहाँ देख सकते हैं, अभी मैं आपको चला के दिखा देता हूँ। ये बिल्कुल साइलेंट चल रहा है, कोई भी किसी भी तरह की आवाज़ इसके अंदर नहीं है। तो इस तरीके से भी ये ट्रिक अपनाकर आप अपने सीलिंग फ़ैन की आवाज़ बंद कर सकते हैं, अगर ऐसी कंडीशन आपके साथ होती है तो।
इसके अलावा कोई भी कैसा भी प्रॉब्लम आपके साथ आती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं, और ये भी बताएं आप हमें कहाँ से देख रहे हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में।